Good morning, students. In front of you, this is Muhammad Irfan Khan. I am again to present here for explaining the another topics related to your heart structures. हम लोगों ने पिछले वीडियो में जो देखा था, हम लोगों ने सारे स्ट्रक्चर्स के बारे में स्टडी कर लिया था. ठीक है, हम लोगों ने लोकेशन देखी थी, शेप देखी थी, साइज़ देखी थी. मैं यहाँ पे मेंशन करूँ जिससे आपको रिपीट होता रहेगा. जस्ट वेट. यस, तो हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट देख रहे थे. ओके, तो हम लोगों ने पिछले वीडियो में जो पढ़ा था वो लोकेशन देखी थी, शेप देखी, साइज देखी, कवरिंग देखी, चैम्बर देखा. ये सब हम लोगों ने स्टडी कर लिया पिछले वीडियो में. और उसके बाद हम लोगों ने ब्लड वेसल्स देखे. ब्लड वेसल्स देखी, कौन से इंटर कर रही थी, कौन से लीव कर रही थी. फिर हम लोगों ने वॉल्व देखा, कौन से वॉल्व होते हैं, कहाँ पे पाए जाते हैं. ये सारी चीज़ें हम लोगों ने देख ली. अब मैं वॉल्व पे छोड़ा था तो मैं यही वॉल्व से स्टार्ट कर रहा हूँ अगेन. ये वॉल्व से साउंड प्रोड्यूस होते हैं, लब एंड डब. ठीक है ना. टू साउंड आर प्रोड्यूस व्हेन द हार्ट परफॉर्म द कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन. जब हमारा हार्ट कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन को परफॉर्म करता है, देन टू साउंड्स आर अपीयर हियर बाय द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप. मतलब दो साउंड प्रोड्यूस होते हैं, लब एंड डब. उसको हम सुन सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप. स्टेथोस्कोप आप समझ रहे होंगे, डॉक्टर साहब जो लगाते हैं. ठीक है ना, क्लियर हो गया. तो वो साउंड कब प्रोड्यूस होता है, कैसे प्रोड्यूस होता है, मैं उसको एक जनरली शॉर्ट में बता देता हूँ. देखिए, यहाँ पे मैं लिख दूँ, हेडिंग मेंशन कर दूँ, हार्ट साउंड. ओके, तो कैसे होता है देखिएगा. कहेंगे कि जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व, ठीक है ना, एक ये हो गया, सेकेंड हो जाएगा सेमिलूनर वॉल्व. अब आपके यहाँ पे अग्नि परीक्षा होने वाली है कि ये बताइए कि एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व कौन है और सेमिलूनर वॉल्व क्यों है. बताना तो मुझे चाहिए, बट बताएंगे आप क्यों? क्योंकि पिछले वीडियो में मैंने इसको एक्सप्लेन किया था. बट थोड़ा सा अगर आप लॉजिक लगाएंगे तो क्लियर हो जाएगा. देखिए, मैं लास्ट टाइम भी बताया था कि हार्ट के वॉल्व के नेम कैसे याद रखना है. एट्रियो की बात कर रहे हैं और वेंट्रिकुलर की. एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व. तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व कहाँ पे प्रेजेंट होगा? अगर आप देखेंगे, अगर मैं ये डायग्राम अपना हार्ट बना दूँ यहाँ पे, तो ये एट्रियम हो गया, ये क्या हो गया, वेंट्रिकल हो गया. मतलब अपर पोर्शन एट्रियम, लोअर पोर्शन वेंट्रिकल. तो इन दोनों के बीच में जो वॉल्व पाया जाएगा वही तो कहलाएगा. तो इनके और इनके बीच में देखिएगा, इनके और इनके बीच में अपर चैम्बर और लोअर चैम्बर, अपर चैम्बर लोअर चैम्बर के बीच में कौन से वॉल्व पाए जा रहे थे? आपको याद होगा, यहाँ पे मैंने बताया था ट्राइकस्पिड वॉल्व और यहाँ पे बाइकस्पिड वॉल्व. तो एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व कौन कौन से होंगे? ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड. पिछले वीडियो में हम लोगों ने जैसे डिस्कस किया था, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड. ये दोनों मिलके क्या करेंगे? एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व का फॉर्मेशन करते हैं, मतलब इन्हीं को कहते हैं. इसकी बात करते हैं सेमिलूनर वॉल्व. दो वॉल्व यहाँ थे, तो दो वॉल्व इसके जस्ट नीचे थे. कहाँ पे थे? पल्मोनरी आर्टरी के पास एंड एओर्टा के पास. आपको याद होगा, मैंने दो ब्लड वेसल्स बनाई थी, एक ये यहाँ पे. इसे हम एरोटा कहते थे, इसे हम क्या कहते हैं? पल्मोनरी आर्टरी. तो यहाँ पे कौन कौन से हो जाएंगे? तो सेमिलूनर वॉल्व कौन से? पल्मोनरी आर्टरी प्लस यहाँ पे कौन था? एरोटिक वॉल्व.
हो गया। यही दोनों वॉल्व मिलके क्या करते हैं, साउंड प्रोड्यूस कराते हैं। ठीक है, कौन सा साउंड हो जाएगा, यहाँ पे प्रोड्यूस होगा लब। ओके, और सेकंड यहाँ पे जो प्रोड्यूस होगा वो होगा डप। कौन सा होगा, ओ शेट, अभी फिर बनाना पड़ना। डप, DUP, डप। कब प्रोड्यूस होगा ये साउंड, जब क्या होगा कि वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन होगा, जब ये वॉल्व क्लोज होता है। पहला पॉइंट में लिखते तो गेट क्लोज, ये वॉल्व क्या हो जाए, क्लोज हो जाए। कब क्लोज होंगे, जब वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन होता है। क्या होता है, वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन। सेम थिंग इसमें भी है। ठीक है, मैं ऐसे कह सकता हूँ, एट द टाइम ऑफ स्टार्टिंग ऑफ वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन या बिगिनिंग ऑफ, मैं थोड़ा सा मेंशन करता हूँ, जस्ट स्टार्टिंग, स्टार्टिंग ऑफ वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है ना, जब वेंट्रिकल का, क्या लिख दिया है मैंने, वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है ना, ये हो जाएगा स्टार्टिंग ऑफ वेंट्रिकल रिलैक्सेशन, इसे कहते हैं सिस्टोल। अरे भाई, इसे कहते हैं डायस्टोल। बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, देखते हैं। ठीक है, बात कर रहे थे हार्ट साउंड की। हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगा वो किसकी वजह से होता है, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व की वजह से और सेमिलुनर वॉल्व की वजह से। एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व कौन से होंगे, ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व होते हैं। सेमिलुनर वॉल्व कौन से होंगे, पल्मोनरी आर्टरी वॉल्व एंड एरोटिक वॉल्व। कहाँ पे होते हैं, मैंने आपको इस तरीके का डायग्राम अभी बना के दिखाया, फिर से बना देता हूँ। ठीक है, ये 4 चैम्बर मैंने बताया, ट्राइकस्पिड, बाइकस्पिड, यहाँ पे जो ब्लड वेसल थी पल्मोनरी आर्टरी, यहाँ पे थी आयोटा। ठीक है ना, इस पल्मोनरी आर्टरी के पास जो वॉल्व था उसे हम क्या कहेंगे, पल्मोनरी सेमिलुनर पल्मोनरी आर्टरी वॉल्व। और यहाँ पे जो था एरोटा, यहाँ पे कहेंगे एरोटिक सेमिलुनर एरोटिक वॉल्व, सेमिलुनर एरोटिक वॉल्व। ठीक है ना, क्लियर हो गया। तो कहते हैं कि जब वेंट्रिकल, जब पहले समझते हैं कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन। अगेन कॉन्ट्रैक्शन को हम सिस्टोल कहते हैं। ठीक है ना, कॉन्ट्रैक्शन को क्या कहते हैं, सिस्टोल। रिलैक्सेशन को क्या कहते हैं, रिलैक्सेशन को क्या कहते हैं, डायस्टोल। देखिए, जब ऊपर वाला चैम्बर ऑरिकल क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, तो ये चैम्बर रिलैक्स करेगा, तो ये सिस्टोलिक कंडीशन में होगा, तो ये क्या होगा, डायस्टोलिक कंडीशन में होगा। क्लियर हुआ। मैंने कहा कि जब ये कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो मतलब कौन सी कंडीशन हुई, सिस्टोलिक कंडीशन में हुआ, तो ये कौन सी कंडीशन, ये रेस्ट कर रहा होगा। रेस्ट कर रहा मतलब डायस्टोलिक कंडीशन में है, रिलैक्सेशन कंडीशन में है। देखिए, एक कॉन्ट्रैक्ट करता है तो दूसरा रिलैक्स करता है, आराम करता है। रिलैक्स कंडीशन को हम कहते हैं डायस्टोल कंडीशन या डायस्टोलिक कंडीशन। क्लियर हो गया। तो जब पहला जो साउंड प्रोड्यूस होने वाला है लब, वो कब होगा, जब ये वॉल्व जो होते हैं क्लोज होते हैं। कौन से वॉल्व, ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड बाइकस्पिड वॉल्व क्लोज होंगे। कब क्लोज होंगे, एट द स्टार्टिंग ऑफ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ वेंट्रिकल, जब वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन होगा। देखिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा ना, बहुत मज़ा आने वाली है और श्योर आपको आ जाएगा। ये जब कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो क्या होगा, पहले वेंट्रिकल चैम्बर जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो सारा ब्लड नीचे आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, श्योर आएगा। तो चांसेस ये कि ऊपर भी चला जाए, चांसेस यही है ना कि ऊपर भी चला जाए। तो इसलिए ये वॉल्व क्या होगा, सडनली क्लोज हो जाएगा कि अरे बाबा क्या हो जाएगा। ये जो वॉल्व है ना, ये कहेंगे अरे ये क्या, वेंट्रिकल तो कॉन्ट्रैक्ट करने वाला है, सारा ब्लड हमारे चैम्बर में आ जाएगा, इसलिए इसको बंद कर दो।
तो जैसे ही ये बंद करेंगे तुरंत एक साउंड प्रोड्यूस होगा, उसे हम क्या कहेंगे, लब कहेंगे। जब ये कॉन्ट्रैक्ट कर लिए, सारा ब्लड इसमें आ गया, तो इस यहाँ से बैक फ्लो ना होने पाए तो यहाँ वाले वॉल्व क्या होंगे, वो क्लोज हो जाएंगे। तो मतलब कब होंगे, जब वेंट्रिकल रिलैक्स कर रहा होगा। पहले तो कॉन्ट्रैक्ट किया तो ये बंद हुआ, फिर ये जब रिलैक्स पोजीशन पे आएगा तो यहाँ से ब्लड अंदर ना जाने पाए तो यहाँ वाले वॉल्व कौन से, पल्मोनरी आर्टरी एंड एरोटिक वॉल्व, मतलब जिसे हम कहते हैं सेमीलूनर वॉल्व, ये वॉल्व क्या होंगे, तब ये क्लोज हो जाएंगे। मैंने यहाँ लिखा है स्टार्टिंग ऑफ वेंट्रिकल रिलैक्सेशन, जैसे ही वेंट्रिकल रिलैक्स करेगा तब ये क्लोज होंगे, तब एक साउंड प्रोड्यूस होगा, उससे हम क्या कहेंगे, डप कहेंगे। तो इस तरीके से ये साउंड प्रोड्यूस होता है, लब एंड डप। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा लब साउंड कब प्रोड्यूस होता है, तो आप बताएंगे जब एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व क्लोज होता है। कब क्लोज होता है आप बताएंगे, जब वेंट्रिकल, नीचे वाला पोर्शन वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करने जाता है। सेकंड पूछा जाएगा डप साउंड कब प्रोड्यूस होता है, तो आप बताएंगे जब यहाँ के दो वॉल्व मतलब सेमीलूनर वॉल्व एंड पल्मोनरी आर्टरी वॉल्व क्या होंगे, क्लोज होते हैं, तब यहाँ पे साउंड प्रोड्यूस होता है। ठीक है ना, श्योर, क्लियर हो गया। और ये इसलिए होता है क्योंकि ये यूनिडायरेक्शन फ्लो ब्लड का बना रहे और दूसरी तरफ ब्लड न जाने पाए। तो आई थिंक ये क्लियर हो गया। और नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, जस्ट वेट।